बोले स्वभाव है तेरी पर लाता मैं सुनामी। और मुंबई के लड़कों की सोच एकदम टेढ़ी है, जैसे कि खानदानी दुश्मनी पुरानी हवा भी इतनी है, बच्ची की पानी की दिशा बदल दे, हम भटके नहीं रास्ते, हम रास्ते पे भटका दे। मेरे होमी का माटे रो स्टेशन पे आएंगे को फोन मारा, भरने के लौड़े पे छटका दे। और कोई देखो कुकड़े में अटका के भूल जाते, मुड़ के बच्चों के पास नहीं पेन पन चौक जेब में लेके रोज स्कूल जाते। आता चलम जोरे तेरी तो बदम खबर मैं दिलाता हूँ डाके, भाषा का पता नहीं पूछते बड़वे 4 पे 3 दिन उसके बाद 43 लगाते।